अच्छा भाई ये देख लो, ये रही चाबी। बाइक बंद है तुम्हारे सामने भजन। इस तरफ से वीडियो इसीलिए बना रहा हूँ, लोग बोलते हैं फेक है। भाई नहीं है यार, ये देख, ये चेक कर, ये चाबी, ये देख बंद है, ओके हो गया। ये देख, ये नहीं हो जाएगी वो, असल में पता है क्या, नहीं पेट्रोल बंद है, हो जाएगी, टेंशन नहीं ले। ये क्योंकि मैं ज्यादा किको में, पता है क्यों हुई है, फिर ज्यादा एक मारता नीचे चली जाती ना यार, नीचे नहीं गई, यहां तक आई। तुम्हारे सामने चेक करा दे रे। डन कर मत कर, लंबी नहीं कर।